जय जय श्री राम। तो हमारा ये नया पार्सल आया है। आज का व्लॉग जो हमारा इस पर रहेगा। पार्सल हमने रिसीव कर लिया है। ये है टर्बो विसल जो हम अपनी रानी सुंदर में इंस्टॉल करेंगे। तो ये वीडियो बन तो रही है, पर ये नहीं पता आगे वीडियो कब कंटिन्यू होगी, कब इसमें गाड़ी में फिट करेंगे हम, क्योंकि टाइम का हमारे पास जो है विशेष काटा है। और ये हमारा डिलीवरी बॉय है जो उसको लेके आया है। ये देखिए लड़की की तरह शर्माता है ये बच्चा हमारा। और ये टर्बो विसल अब इसकी ओपनिंग करेंगे, देखेंगे इसमें क्या हिसाब किताब है। तो एक हाथ से फाड़ना मुश्किल होता है। ये देखिए कैसे मन मन मुस्कुरा रहे हैं। ये देखिए हमने इसको कैसे फाड़ने लगाया है। फाड़ ही देंगे अब जब फाड़ने लगाया है। यो निकल जा रे निकल जा। तो ये रही हमारी टर्बो विसल। हम सोच रहे हैं चेकिंग पहले इनके ऊपर की जाए। तो अभी इसको ओपन करके देखेंगे इसमें क्या हिसाब किताब है। इसमें ये इतना सा मैग्नीशियम है जो इसके अंदर फिट है, इस मफलर के अंदर फिट है। इंस्टॉल करेंगे फिर देखेंगे बात का सिस्टम। इसमें डाल दिए वो जो भी था आपका इक्विपमेंट देखा। तो भाई सुबह हो चुकी है। ये हमारी रूबी है, रूबी डॉन। ये हमारी रानी सुंदरा है और ये हमारी गाड़ी दे रही है। और ये हमारा ब्लैक मैंडो, प्रोजरिंग वाली जी का ध्वज और हमारे खुशमीत जी। जो टर्बो विसल हमने इसके अंदर डाली है, जुगाड़ बनाया है पूरा। इंडिया चलता जुगाड़ पे है। ये देखिए जो यहाँ पे फिट नहीं हो रही थी, और फिट हो रही थी तो सेंसर में लग रही थी, तो हमने स्नो पे लगाई है यहाँ पे। उसके अंदर जो टर्बो विसल जो फिट कर दी है। तो ये सलांसर का ऊपर वाला कैप है, ये यहाँ पे लगेगा। और ये हमारे कश्मीर सिंह सरदार जी फ़ोन फाड़ है तब तक फ़ोन ठीक है। ऐसे ऐसे वाला पकड़ने को, ऐसे थप्पड़ खा के मानते हो, इधर रखे दोनों। इसको यहाँ पे सेट करेंगे ऐसे। इस्लाम से कुछ ज़्यादा बाहर रह गया है, इतना तो बाहर रहेगा ये। और इधर कैमरा मैन हमारे घटिया किस्म के कैमरा मैन हमारे देखो थोड़ी थोड़ी थप्पड़ खा रहे हैं। इनको फ़ोन पकड़ना नहीं आ रहा, बासियाँ लगी हुई हैं और टाइम हो गया 8:30 बजे। 8 बजे देखिए कैसे घटिया बंदे हैं ये, कैसे आर्गूमेंट करते हैं कैसे कैसे कुत्ते ऐसी बकवास करते हैं ये। कैमरा पकड़ने का बहुत बुला खाया था तो कैसे कैमरा ये पकड़ते हैं। अब इनकी ये वीडियो यूट्यूब पर डलेगी, इनकी जुत्ती में पड़ रही है, थप्पड़ भी पड़ रहे हैं। बंद रही ठीक है। कुत्ता कुत्ती कुतिया चाबी ले गया गाड़ी के अंदर, क्या गड्डी चाबी ले गया नट जा खेती अंतु अंदर पे भी जय श्री राम लिखा इस पर। तो मैं आगे जा रहा हूँ गाड़ी स्टार्ट करने।
तो यहाँ से देखेंगे कैसा सीन बन रहा है। नमित पकड़। कश्मीर सिंह हमारे कैमरा मैन, सिंह कैमरा मैन है, इनको पगार नहीं दी जाएगी। कहाँ का वीडियो है भाई? फिर से घटिया कैमरा मैन, मैंने नीचे का भी लेना है, उस आंसर का जहाँ लगाया है ऐसा। ये एक्सीलेटर दबाना थे बैठ के, ए दबा। तो ये अच्छी साउंड कर रहा है, दबा एक्सीलेटर। इधर आ रास्ते। देखिए इतना गधा बच्चा है, कैसा गधा बच्चा है, कभी बताया है। इसको दबा, चल। उसकी साउंड आ रही है बस। तो इसी के साथ हमारी टर्बो जो भी चला है इसमें इंस्टॉल हो चुकी है साइलेंसर में, और ये ओके है। और ये हमारा गधा लड़का, इसको कुछ भी पता नहीं लगता, जो मर्जी काम बोले उसको कोई काम नहीं पता लगेगा। तो आज के ब्लॉग में इसी तरह ही। जय श्री राम, जय वन।